देखो आज हम बात करने वाले हैशटैग बॉलीवुड बायकॉट ट्रेंड के बारे में। ये ट्रेंड इतना ज़्यादा चल रहा है कि अब बॉलीवुड के बराबर स्टार यूट्यूब पे आके हेलो गाइस करने वाले हैं। वेलकम टू माय ब्लॉग गाइस। क्योंकि इस ट्रेंड के चलते अब इनका फ्यूचर तो गया, मतलब ख़त्म। बाय बाय टाटा गुड बाय गया। मतलब कुछ दिनों में ऐसा हाल होने वाला है। मारो हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। और यहाँ पे मैं बात करूँ अर्जुन कपूर की, तो उन्होंने बोला कि हम बॉलीवुड वाले ने पब्लिक को कुछ ज़्यादा ही छूट दे के रखी है। अच्छा मतलब कभी तुम लोग छूट नहीं दोगे तो क्या कर लोगे तुम लोग? क्या हमें थिएटर में बैठा के अपनी पिक्चर ज़बरदस्ती दिखाओगे? पर वो एक टॉर्चर से कम नहीं होगा।